देश की पहली मेट्रो रेल कलकत्ता को मेट्रो उनकी ही देन थी और उनकी देन है लेकिन सब लोग अपनी अपनी बात करता करते मैंने वो किया अरे जो हमने किया वो तो तुम उसको भोगत है उसका उपयोग कर रहे हो और आज बोलते हो सब कुछ हमने किया मोदी जी तो ऐसा बोलते हैं कि देश को आजादी मिली दो हजार चौदह में दो हजार सैतालीस में भाषण सुनो ये ही करते हैं लेकिन उनके विधान के बाद उनके भाई हसन खान जी चौधरी लगातार चार पांच पांच वो मेंबर रहे तो वो मेरे साथी थे और मैं हमेशा उनसे मिलकर बात करता था और और मौसम अब हमारे घर में आ मौसम वो जल्दी निकलना चाहती है वहां से तो मैं समझता हूँ कि हमारे लोगों को तोड़ने के लिए घरानों को तोड़ने के लिए मोदी ने बहुत कोशिश की उसके बाद कोशिश की तो अब वक्त है कि कांग्रेस पार्टी एक होकर सबको सबक सिखाना चाहिए अगर हम चुप बैठे संविधान के, के तहत अगर, अगर हम अपने हकों को हासिल नहीं कर लिए तो रूप से इस देश में डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी मंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली और मैं खास आपको बताना चाहता हूं हूँ धनुषाम चौधरी को मेरी पहचान चिकमंगलुर में इंदिरा गांधी जी के इलेक्शन में हो वहां पर प्रणब मुखर्जी और गनी खान चौधरी साहब एक रूम में रहते थे क्योंकि वहां पर जनता पार्टी ने बयान लगाया था कि ए रूम एक रूम से ज्यादा नहीं है तो एक तरफ गनी खान चौधरी और हमारे प्रणाम उपस्थित है एक तरफ मैं मिनिस्टर था उस भी स्टेट गवर्नमेंट में तो मैं और मैं दूसरे दोस्त मिनिस्टर एक रूम में थे चाहते थे नेशनल एजेंसी ऑफ चाइल्ड उनको बरकत दारा, के तो थे थे। दारा भी देते थे बरकत दादा का ही विजय था गांवों में नेशनलाइज बैंकों की शाखाएं उन्होंने खोली और गरीबों को लोन का बीजेपी इसका विरोध करती थी अफवाहें फैला करती थी कि कांग्रेस गरीबों की संपत्ति हड़प ले रही है मानवा में इन बैंकों से ही किसानों को के पंदे से बाहर निकल मैं तो लोग गरीब लोग साहुकार के पास जाकर एक दुपट हमारे इंटरेस्ट देकर पैसे लेते दे थे जब कांग्रेस को नाला देते हैं खाते हैं वो खाना हजम होता है कांग्रेस को गालियां देने के बाद राहुल गांधी को गा सोनिया गांधी जी को गा लिया नेहरू जी हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री इस देश में जमहूरियत को अगर किसी ने कायम की वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने की इस देश का दस्तूर उठा वही देश की संविधान है। और उसके तहत ही हमको चलना चाहिए लेकिन मोदी जी एक चलते नहीं। मोदी जी हमेशा कांग्रेस हम को कल्याण देके वो आगे आना चाहते एक साल में कम से कम सौ दिन नरेगा का काम मिलेगा ये किसने किया ये किसने किया अरे जोर से बोला तुम्हारे में दम नहीं है क्या इलेक्शन किया और गरीबों को पेट भरने के लिए बच्चे भूखे नहीं रूलना मां खाने से गड़पमा नहीं तो उसको क्या की सोनिया गांधी मनमोहन सिंह ने फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया जो हमारे खाने की चीज है वो, वो, वो लोगों उन्होंने फ्री में लिया और ये जो दिया क्या मोदी ने ऐसा कोई कार्यक्रम पहले किया और हमारे पार्टी के राइट टू एजुकेशन यानी पढ़ने के लिए राइट टू एजुकेशन किया और एक बार अगर फिर से मोदी जी को पावर मिला वो हुम शाह बनेंगे और वो बनेंगे ऑटोक्रेट बनेंगे वो बनेंगे डिक्नेटर बनेंगे और देश को बर्बाद करेंगे भाईचारे को खत्म करेंगे हिंदू तो मुसलमान में झगड़ा लगाने की कोशिश करेंगे कुछ भी नहीं है लेकिन ये भी बोलते हैं ये जो कांग्रेस वाले हैं देश में देश में जो संपत्ति है वो संपत्ति को मुसलमानों को देना चाहिए गरीबों में बांटना चाहती है ये, ये बात एक प्राइम मिनिस्टर हो के ऐसी बातें अगर करता है तो वो क्या इस देश को हुकूमत करने के लायक है मैं पूछता हूं मैं किसी की निंदा नहीं करता लेकिन आप हमारे भाई भाइयों में झगड़ा लगाना हमारे जातियों में झगड़ा लगाना वो क्या कहते हैं यहाँ तो डेवलप करने के लिए बहुत कुछ है तो इंडस्ट्री इन, का जो फूड प्रोसेसिंग सकते लेकिन जो काम कांग्रेस ने किया कि वो ए आने के बाद इस देश के इस माता के लिए साउथ साउ या हमारे इस इलाके को तो, which is behavior. से लाऊंगा हर एक के जो में फिर उसने ये कहाथी साथियों मेरे भाई भाइयों आपको हर साल दो दो करोड़ नौकरियाँ दो दस साल में कितना लेना था बीस करोड़ करोड़ नौकरियां आपको बीस करोड़ नौकरियां मिले ये भी झूके जुमला मैं नहीं मानता किसी देश का प्राइम मिनिस्टर इतना जी আছে আমাদের अभी हमारे ট্রেডিশনাল হোক বা ট্রেন্ডি নারী পুজো মানে কলকাতায় আর জেলায় জেলায় হোম অ্যাপ্লায়েন্সের যত জিনিস আছে সবই পাচ্ছে খুবই কমে মধ্যে এখন 60% অফ চলছে নয়ারটি গৌরীপুর চোমাথা এটা করছে কেসি সিলাইট হাউস আছে